नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पर्सन आपका स्वागत करता हूँ बोरवेल रिसर्च में। दोस्तों आज का ये पॉइंट मैंने ये पीकेज CPVC यल रॉड हाफ इंच, पीकेज CPVC यल रॉड 3/4 इंच मतलब पौना इंच, इसमें एक पौना इंच की लाइन है और एक हाफ इंच की, मतलब इस बोर पॉइंट को कम से कम 1.5 इंच का पानी तो फिक्स है, लेकिन गहराई सबसे इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पर गहराई मेरे हिसाब से पानी बहने की गहराई 200 के आसपास या उससे भी ज़्यादा जाने की चांसेस है, क्योंकि जो नया स्टडी है उसके हिसाब से यहाँ पर 100-150 के आस तो पानी बहने वाला दिखने वाला नहीं है। अगर बहा तो भी उसका फ़ायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि वो धार छोटी ही रहेगी। तो ये पूरा वीडियो आपको जल्दी देखने को मिलेगा। इसका पार्ट 2 भी आपको बोरवेल रिसर्च भोजनधारा दोनों चैनल पे ज़रूर देखने को मिलेगा। दोस्तों ये टेक्निक पीके टेक्निक के हिसाब से निकाला हुआ ये बोरवेल पॉइंट है। तो ज़रूर आपको इस वीडियो में पीके टेक्निक क्या है और इसका इस्तेमाल कैसे करना है, CPVC रॉड का, ये दोनों देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।